حضرت بلال حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو پتا ہے غلام تھے, دیکھتے بتاتے مکہ میں آ گئے. اٹ واز ہز لک. اس وقت وہ ٹریڈ وہ ہوتی تھی, سلیو ٹریڈ ہوتی تھی, بندہ بیچا خریدا بیچا خریدا. کوئی بندہ افریقہ کا تھا, انڈیا پہنچ گیا, کوئی پرشیا پہنچ گیا, کوئی روم پہنچ گیا. اٹ واز بلالز لک. یہ جب آقا تشریف لائے ہیں ایز اے پروفٹ, مبعوث ہوئے, تو بلال اینڈڈ اپ ان مکہ. اٹ واز ہز لک, ہی واز اے ہوپیئر. تو علامہ اقبال کہتے ہیں, چمک اٹھا جو ستارہ تیرے مقدر کا, چمک اٹھا جو ستارہ تیرے مقدر کا, حبش سے تجھ کو اٹھا کر حجاز یہ لایا. اٹ واز یور لک بلال دیٹ ہی کلمینیٹڈ ان مکہ. تو بھی اسی سے تیرے غم کدے کی آبادی. تمہارا مکہ آنا کیا ہوا, تمہارا غم کدا, غموں کا گھر آباد ہو گیا. تو بھی اسی سے تیرے غم کدے کی آبادی, تیری غلامی کے صدقے ہزار آزادی. بلال پہلے بھی غلام تھے یا نہیں تھے؟ جب بلال مکہ میں آئے ہیں صرف اتنی چینج آئی ہے, پہلے کسی کافر کے غلام تھے, اب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام بن گئے. اقبال کہہ رہے ہیں, جو غلامی اب تمہیں ملی ہے اس پہ تو ہزار آزادیاں بھی قربان ہو جائیں. And if you remember, there was this companion of Prophet صلی اللہ علیہ وسلم, almost the son of Prophet صلی اللہ علیہ وسلم, Zayd bin Harith رضی اللہ تعالیٰ. He was also a slave. He was bought and sold. He was actually kidnapped and abducted, and he ended up in Makkah. And Hazrat Khadija ul Kubra sort of bought him and presented him to Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. تو اگر زید کے پیرنٹس پیچھے روتے تھے کہ زید زندہ ہے, مر گیا, کیا ہوا, پھر پتا چلا کہ مکہ میں ہے, وہ زندہ ہے. زید کے والد اور اس کے چچا جو ہیں وہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے, ان کو پتا چلا کہ ان کے پاس, اور انہوں نے آگے کہا کہ جی محمد تم ایسا کرو نا, یہ ہمارا بیٹا ہے, یہ ہمیں واپس کر دو, جتنا پیسہ تم نے لینا ہے لے. یہ فیئر بات ہے یا نہیں, کسی کا بیٹا ہے آپ واپس کریں. انہوں نے کہا پیسہ لیں واپس کریں. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی بڑی بات کی, انہوں نے کہا پیسے کی کون سی بات ہے, آپ کا بیٹا ہے, یہ مختار ہے, آپ اس سے بات کریں, اس کو لے جائیں بغیر پیسے. اگر انہوں نے فیئر بات کی, پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے کمپیشنیٹ بات کی, اس سے بھی اوپر. زیاد بن حارث کو وہ لے گئے, چچا ان کا والد سائیڈ ہے, انہوں نے کہا تیری ماں ہوتی ہے آ چلے. اس نے کہا میں تو نہیں جا رہا, I'm not going anywhere, I'm staying here. چچا نے کہا اے زید تو آزادی کی زندگی پر غلامی کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو, تم واٹ آر فول آر یو, تم تو فول ہو. تو زید بن حارث نے کہا مجھے اس شخص کی غلامی مل گئی ہے جس پہ ہزار آزادیاں میں پاؤں. تو بھی اسی سے تیرے غم کدے کی آبادی, تیری غلامی کے صدقے ہزار آزادی. وہ آستاں نہ چھٹا, آستاں کسے کہتے ہیں, ٹھکانہ, ڈیسٹینیشن نے ایک طرح سے کیا. وہ آستاں نہ چھٹا تجھ سے ایک دم کے لیے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر نہیں چھوڑا آپ نے کسی کے شوق میں, تو نے مزے ستم کے لیے. اگر محبت ہو نا اور محبت میں امتحان نہ ہو تو محبت کا مزہ نہیں آتا. آپ لوگ اس ایج میں ہیں کہ میری بات کو اپریشیٹ کریں. وہ آستانہ چھٹا تجھ سے ایک دم کے لیے, کسی کے شوق میں تو نے مزے ستم کے لیے. ورڈ ہے جفا, جفا کہتے ہیں, ویسے وفا کا الٹ بھی ہے, لیکن یہاں پر جفا استعمال ہو رہا ہے ایفرٹ کے معنوں میں, آزمائش کے معنوں میں. جفا جو عشق میں ہوتی ہے وہ جفا ہی نہیں, ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں. ہم اگر دنیا کے معشوقوں اور عاشقوں کے سامنے ٹوٹتے ہیں تو ہمیں مزے آتے ہیں, اور یہ میں روحانی مزے کی بات کر رہا ہوں. اب دنیا کے محبوب کے سامنے بھی ٹوٹیں گے تو روحانی آپ کو لذت ملے گی, نفسانی نہیں ملے گی اگر محبت سچی ہو. اس نے سرکار کو عالم سے محبت کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جفا جو عشق میں ہوتی ہے جفا ہی نہیں, ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں. آپ میسج فلم دیکھی ہوگی, آپ
बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पे जितना जुल्म हुआ है मैसेज फिल्म उसका 0.01% भी कैप्चर नहीं करता। अभी भी कभी बैल होती है, गर्मियों की छुट्टियां हो, मैं घर पे हो, कई दफा नंगे पैर बाहर जाना पड़ता है, टाइम बंदा चला ही जाता है, तो वो बंदा सेकेंड्स में जाता है और बंदा कहता है वापस आऊंगा अपने एसी वाले कमरे में, नंगे पैर में गेट तक चला गया। ओहो, उनके ऊपर तख्ते सहराओं के अंदर पत्थर चटाने सिल्स पता नहीं क्या क्या जुल्म किया उन्होंने। एंड ही वुड से वन थिंग आहत आहत आहत, वो एक है। सरकार के बहुत से सहाबा पे टॉर्चर हुए हैं और शदीद तरीन टॉर्चर हुए हैं, और इस्लाम ये कहता है अगर आप पे टॉर्चर हो तो अगर नियत साफ हो तो मुंह से कलमा कुफर निकाला जाए तो इस्लाम से बंदा बाहर नहीं होता। अगर टॉर्चर हो रहा हो, अगर आप पे टॉर्चर हो रहा हो और अगर आप जबान से सिर्फ टॉर्चर से बचने के लिए कलमा कुफर कहते तो आपका ईमान नहीं जाएगा अगर दिल में ईमान है तो। सरकार के बहुत से सहाबा पे टॉर्चर होता था और उनको कई दफा जबानी तौर पर कलमा कुफर पकना पड़ता, बोलना पड़ता। हजरत बिलाल इसकी ओनली पर्सन जिन पे जुल्मों के पहाड़ टूटे, उसने तब भी कभी कलमा कुफर नहीं कहा जुल्म से बचने के लिए। इसका रिवॉर्ड उनको ये मिला है कि वो जन्नत में सबसे आगे होंगे सरकार की सवारी को लेकर अंदर दाखिल होंगे। जफा जो इश्क में होती है वो जफा ही नहीं, सितम ना हो तो मोहब्बत में कुछ मजा ही नहीं। सरकारे तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा थे जो आका के जेस्चर अंडरस्टैंड करते थे, आका के चेहरे को देख के पता चल जाता था इज ही एंग्री इज ही हैप्पी, चेहरे को देख के एक मुख्तसर से अंदाज को आका ना बहुत ज्यादा गुस्सा करते थे उस तरह से ना बहुत ज्यादा मुस्कुराते थे, आप बहुत मतानत और मेजर्ड पर्सनैलिटी। तो बहुत करीबी सहाबा थे जो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माइन्यूट जेस्चर्स को अंडरस्टैंड करते थे, उनमें से एक बिलाले हबशी थे, एक उनमें सलमान फारसी थे। अलामा इकबाल फरमाते हैं नजर थी सूरते सलमा अदा शनास तेरी, तू नबी पाक की अदाओं को जानने वाला था, अदा शनासी करता था तू रखता था हजरत सलमान फारसी की तरह। और दुनिया में ये आप लोग ही इंजीनियरिंग और साइंस के स्टूडेंट्स हैं, हमारे इकोनॉमिक्स का एक प्रिंसिपल है कि अगर आप एक चीज कंज्यूम कर रहे हैं जैसे जैसे ज्यादा कंज्यूम करोगे मजा कम आएगा और एक पॉइंट आएगा कि आप कहोगे आई एम फुल, गर्मी है एक आइसक्रीम खाई दूसरी खाई तीसरी बिगा दी आई एम डन आई एम फुल। अलामा कह रहे हैं दुनिया में एक चीज ऐसी है, एक शरबत ऐसा है, एक शराब ऐसा है कि जैसे जैसे बंदा पीता है वैसे वैसे प्यास बढ़ती है। नजर थी सूरत सलमा अदा शनास तेरी, शराबे दीद से बढ़ती थी और प्यास तेरी। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखना एक ऐसी शराब है कि जो जो बंदा पीता है वैसे वैसे प्यास ज्यादा लगती है आपको, यू गेट मोर थर्स्टी। देयर इज नो कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हु कुड एवर से नाउजुबिल्लाह दैट आई एम डन सीइंग प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नो। हजरत आयशा कि अगर इजिप्शियन विमेन मेरे मुस्तफा को देख लेती तो यूसुफ की दफा मैंने उंगलियां काटी थी, सरकार दो आलम को देखकर अपना दिल काट लेती, उनको पता ना चलता। नजर थी सूरत सलमा अदा शनास तेरी, शराबे दीद देखने की शराब, किसको देखने की शराब, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने की शराब, शराबे दीद से बढ़ती थी और प्यास थी। मदीना तेरी निगाहों का नूर था गोया, तेरे लिए तो ये सहरा ही दूर था गोया, जैसे मूसा अलैहि सलाम के लिए दूर की वादी थी, ये वो टॉक टू ऑलमाइटी अल्लाह फॉर यू मदीना वज़ती। जनाबे मूसा का क्या था मौजज़ा, एक उनका मौजज़ा था कि वो हाथ जब बालू के अंदर डालते थे वो चमकता था। जनाबे मूसा फेयर थे, उनके पास एक मौजज़ा था, हाथ उनका चमकता था, जद एक पैसा ज्यादा हाथ को कहते हैं पैसा एक तरह चमकता था भाई। हजरत बिलाले हबशी सियार आ गए थे, ठीक है,
लामा साहब कहते हैं गिरी वो बर्क, बर्क कहते हैं बिजली को, जाने गिरी वो बर्क तेरी जाने ना शकीबा पर, जाने ना शकीबा, कोई बंदा मुस्तरिब हो, मुस्तरिब समझते ना उर्दू में, बेचैन हो मोहब्बत से, शौक में, फक्स में इस्तराब हो, महबूब से मिलने का, बिलाले अफशी आका से मिलना चाहते थे हर वक्त, और हजरत मूसा अल्लाह से मिलना चाहते थे। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम गए तो उन पर तदल्ली पड़ी थी, एक बर्फ पड़ी थी, बेहोश हो गए थे। अलामा कंपेयर कर रहे हैं बिलाल को जनाबे मूसा से, बिलाल पे तजल्ली पड़ी है अल्लाह के रसूल की, मूसा अलैहिस्सलाम पे तजल्ली पड़ी है अल्लाह की। गिरी वो बर्फ तेरी जाने ना शकीबा पर के खंदा जन तेरी जुल्मत थी दस्ते मूसा पर, खंदा जन कहते हैं मुस्कुराना, कि बिलाल तेरे पे मोहम्मद अरबी की वो तजल्ली पड़ी है कि तेरा स्याह रंग भी इतना रोशन हो गया है कि वो मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर मुस्कुराता है, कि तेरे पे अल्लाह की तजल्ली पड़ी है, मेरे पे मोहम्मद अरबी की तजल्ली पड़ी है और मैं स्याह होकर रोशन हो गई। जनाबे बिलाले हबशी का मैदान देते थे, ये अलामा इकबाल का दावा है, कहना अलामा ने कहा है कि, और प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एड्रेस करके गया उनकी शायरी के अंदर, वो मैं पढ़ूंगा इसे, कि मैंने कुरान से बाहर कोई शायरी नहीं की है, कुरान और हदीस से बाहर मैंने शायरी नहीं की, और अगर मैंने की हो तो मुझे या रसूलुल्लाह अपनी उम्मत से खारिज कर, ये क्लेम करना कोई माई का लाल ये क्लेम नहीं कर सकता, इसके लिए बड़ी दुनिया दाव पे नहीं लगाई, आखिर दाव पे लगा दी। अलामा का एक एक शेर इसके पीछे कोई वाकया है, सीरत से हदीस है, कुरान की कोई आयत है, इट्स नॉट अ जोक, इट्स सच अ बिग गाय दिस। जनाबे बिलाले हबशी सीरत ये बताती है कि वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अज़ान देते थे आका तशरीफ रखते थे, जब वो कहते थे ना अशहदु अल्ला, वैसे तो उनसे शीन प्रोनाउंस ही होता था, लेदर वो है कॉन्वर्सेशन, लेकिन जब वो कहते थे अशहदु अल्ला मुहम्मद रसूलुल्लाह तो वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखते थे, इशारा करते थे और मुस्कुराते थे और कहते थे ये अल्लाह के रसूल यहाँ पे तशरीफ रखते हैं, ये बैठे हैं, क्या नजारा होता होगा। और वो आका को जब देखते थे तो बड़े अदब के साथ, बड़े एहतराम के साथ, उनके देखने की जो अदा थी वो बड़ी खूबसूरत थी। तो अलामा इकबाल कहते हैं अदाए दीद, अदाए दीद सरापा नयाज थी तेरी, नयाज कहते हैं अदब, अदाए दीद सरापा नयाज थी तेरी, किसी को देखते रहना नमाज थी तेरी। अगर आका ना मिले कौन सी नमाज मिली, कख नहीं मिला, जीरो। नमाजें वही हैं जो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से मामूल है। अल्लाह ताला हिमसेल्फ इज बेनियाज, ही इज रोटी मिल रही है, जो मान जा रही मिल रही है, ठीक है। अल्लाह कुरान में कहते हैं इस कायनात की हकीकत एक मच्छर जितनी भी नहीं है मेरी, तो मच्छर भी नहीं है मेरी, चलो हम सारे हम जो ब्लैक होल थे और अपनी रात की अंजुमन यहाँ पे हम चौड़े करान, the entire universe which is full of galaxies, Milky Ways, blah blah blah, अल्लाह के आगे मच्छर नहीं है यार, आपकी डिग्रीज आपकी MITs ये किस खाते में है, वो पूरी गैलेक्सी उसके खाते में नहीं। लेकिन एक दफा अल्लाह ताला दलाल में आया है और कहा कि जी मेरे नबी से आवाज ऊंची ना कर, आवाज ऊंची की मैं तुम्हारे सारे आवाज तुम्हारे मुंह पे दे मारूंगा, चलो क्या क्लास। अलामा इकबाल ने कहा और शायरों ने कहा बा खुदा दीवाना बाशिर बा मोहम्मद होशियार, अल्लाह की बारगाह में दीवाने हो जाओ कोई बात नहीं, अल्लाह नहीं माइंड करता, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में होशियार हो जाओ, मोहम्मद माइंड करे ना करे अल्लाह जरूर माइंड करता है कि मैंने महबूब से बदतमीजी की है, उसकी माफी नहीं है। इस
इश्क रसूल ही तो वो दरवाजा है जिससे आपने आगे जाना और भी गेट ही नहीं है। तौहीन का कौन सा गेट है? इश्क रसूल कौन सी तौहीन विदाउट प्रॉफिट? नो, देयर इज नो तौहीन, नथिंग। अदाए दीन सराफा न्यास की तेरी, किसी को देखते रहना नमाज की तेरी। जनाबे बिलाल हबशी आफ्टर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही स्टॉप्ड सेइंग अज़ान, ही लेफ्ट मदीना, ही वेंट टू डमास्कस इन सीरिया, ही वाज नॉट देयर। ख्वाब में सरकार का आलम की ज़ियारत हुई कि यार बिलाल हमसे मिलना ही छोड़ गया। बिलाल उल्टे कदमों मदीने, वो जो 20 दिन का फासला था, कहते हैं हफ्ते में तय किया कि आका ने बुलाया है, मदीने पहुंचे। मदीने में सहाबा जमा हो गए, गालिब और हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दौर था या सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उन्होंने कहा बिल्कुल एग्जैक्टली, उन्होंने कहा सहाबा ने कि सैयदी आप अज़ान दें, हमने भी अज़ान सुनी है, बड़े बड़े जलील उल्कदर सहाबा है। उन्होंने कहा नहीं, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने देता था अपनी जैसे। लोगों ने हजरत अली के घर दस्तक दी और उन्हें कहा कि वो आपके बेटे की तरह हसनौ से इमाम हसन इमाम जी आप सिफारिश करें तो शायद बिलाल मान लें। पता है मामले अपने मामले हैं, देमसेल्व्स आर लाइक देयर अप देयर। बिलाल अच्छी के पास आया, उन्होंने कहा चाचा वो अजान सुनाए ना जो हमारे नाना को सुनाया है। अब की बात अजान शुरू की, तो कहते हैं ना अजान शुरू हुई है तो मदीने में वो फजा रिवाइव होगी जैसे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जारी दौर में। बट एवरीवन स्टार्टेड क्राइंग, एवरीवन ब्रोक डाउन इन टीयर्स। मदीने की खवातीन रो रही हैं, मदीने के बुजुर्ग रो रहे हैं, पूरा मदीना रो रहा है क्योंकि अजान वो है जारी दौर में सरकारे दो आलम तशरीफ नहीं रखते। बिलाल अजान दे रहे हैं उस आवाज में, और जब बिलाल जो है अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह पे गए उसी तरह मुड़े, सरकारे दो आलम को ना पाया, गश खाकर बेहोश हो गए। ही लेफ्ट, इट वाज द ओनली टाइम व्हेन ही आफ्टर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही डिलीवर्ड अज़ान। द अदर टाइम व्हेन ही डिड डिलीवर अज़ान वाज व्हेन बैतुल मक़द्दस वाज कैप्चर्ड, जेरूसलम वाज कैप्चर्ड बाय मुस्लिम्स। किबला न्यास की तेरी, किसी को देखते रहना नमाज की तेरी। अजां अजल से तेरे इश्क का सराहना बनी, नमाज उसके नजारे का एक बहाना बन। नमाज उसके नजारे का एक बहाना बनी, किसके नजारे का? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजारे का। और ये उर्दू का लफ्ज है खुशा, खुशा कहते हैं काश के मानों में। खुशा क्या वक्त हो, खुशा वो वक्त कि यसरब मकाम था उसका, खुशा वो दौर कि दीदार आम था। ये नज़्म है भी बिलाल हबशी। दिस पोएम टर्न्ड मी अपसाइड डाउन, इट ट्रांसफॉर्म मी, आई फेल इन लव विद हज़रत अल्लामा इक़बाल। ये ट्रिब्यूट जो उन्होंने बिलाल हबशी को दिया है कि अल्लामा से कहलवाया गया, अल्लामा वाज़ अ चोज़न सोल, हमसे क्यों नहीं लिखवाया गया? और जो बेवकूफ हैं, जो इनसेन हैं, जो स्टूपिड हैं, जिनकी ग्लोबली इंटेलेक्चुअली कोई औकात नहीं है, वो अलामा पे क्रिटिसाइज करते हैं। कौन सी शराब है जिसको पी के ये शेर निकलते हैं? जो उमुल खबाइस है उसको पी के आका से मोहब्बत ही निकलती, दैट्स अ फैक्ट। और अगर किसी शराब को पी के आका से मोहब्बत निकलती है ना, तो वो शराब आप और मैं मुझे भी पी लेनी चाहिए। अल्लामा इकबाल जो हीरो हैं, उनको माइनस करने के लिए, उनको बुरा भला कहने के लिए, इस पर पूरी हिस्ट्री है कि कब ये बकवास शुरू हुई। अल्लामा इकबाल वाज नॉट अ पॉलिटिशियन पहले, ही वाज अ पोएट। लेकिन मुसलमानों ने कहा, कायदे आजम ने कहा, आप इलेक्शन लड़े लाहौर से, 1920 की बात। मुस्लिम्स ऑफ लाहौर वांटेड अल्लामा इकबाल टू बी इलेक्टेड अनअपोज्ड
इतने बड़े आदमी है इनके साथ अनपोज किसी को खड़ा ही होना चाहिए। हिंदुओं ने भी कहा ठीक है लाहौर से इनको हो जाना चाहिए। उस वक्त इलेक्शन होते थे इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल। एक मुसलमान लॉयर जिसकी प्रैक्टिस था 3 महीना 13 में वो लामा के खिलाफ खड़ा हो गया, मैं लड़ रहा था लामा के खिलाफ इलेक्शन, अल्टीमेटली को हारा भी। लेकिन ड्यूरिंग दैट कैंपेन उसने ऐसे पैम्फलेट्स में तकसीम करना शुरू किया, अलामा इकबाल शराब पीते हैं, अलामा इकबाल मजदई है, अलामा इकबाल फलाने हैं, अलामा इकबाल सुनी नहीं है, अलामा इकबाल का मर गया ये है वो है ला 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 टू मेक अलामा इकबाल कॉन्ट्रोवर्शियल। ये रूल्स है 1920s में। अब जितना भी सेकुलर तबके है जिन्होंने अलामा पे हाथ साफ करने होते हैं, पढ़ने की तौफीक तो दोनों तबकों में नहीं है, पढ़ने से कम नहीं आती और यही पाई नहीं है, बुरा भला कहते हैं बगैर पढ़ के वो तो एक नजर नहीं है। लेकिन मिस्टर इकबाल इज अ बिग गाय, इसको पढ़े। आई थिंक वो दूसरे टीचर नहीं आ रहे, आप भी निकलते हैं, आप भी निकले। कोई क्वेश्चन कॉमेंट्स? हजरत बिलाल हकीम रजी अल्लाह तआला अन्हु आपको पता है गुलाम थे, बिकते बिकाते मक्का में आ गए। इट वॉज हिज लक।